ऑटो एक्सट्रीम पे स्वागत है दोस्तों। मारुति सुजुकी अर्टिगा है, पेट्रोल और आफ्टर मार्केट सीएनजी लगा हुआ है। और आप देख सकते हैं इंजन में बहुत ज़्यादा मिसिंग है, मतलब 2 सिलेंडर पे ही चल रहा है, 3 और चौथे नंबर का। 1 और 2 तो बिल्कुल बंद ही है। अभी हमने सॉकेट निकाल के रखा है इग्निशन कोयल का, फिर भी वैसे है कि वैसे ही चल रहा है। आप देख रहे हैं सॉकेट लगाने के बाद भी सेम मिसिंग, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। मतलब 1 और 2 नंबर बिल्कुल बंद ही हालत में है, 3 और 4 पे ही बिल्कुल चल रहा है इंजन। आप देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप चेक कर रहे हैं। अभी 1 नंबर वाला लगा सकते देते हैं, फिर भी आप देख सकते हैं मतलब कुछ फ़र्क नज़र नहीं आ रहा है। 2 सिलेंडर पे पूरा इंजन चल रहा है। अभी दोस्तों सबसे पहले तो हमने इग्निशन कोयल उसका एक्सचेंज किया है। 3 और 4 नंबर वाला है वो 1 और 2 में लगाया है, और 1 और 2 नंबर वाला है वो 3 और 4 पे लगाया है। मतलब हल्का सा भी फ़र्क नज़र नहीं आ रहा है। आप देख रहे हैं जैसे लूज रखा है, बोल्ट भी टाइट नहीं किया, लेकिन सेम आप देख सकते हैं सॉकेट निकालने पर भी मिसिंग कम भी नहीं हो रहा है। मतलब 3 और 4 2 पे ही पूरा गाड़ी चल रही है। अभी स्पार्क प्लग निकाल के देखते हैं। भी स्पार्क प्लग दोस्तों खोल दिया है और उसका कंडीशन देख सकते हैं आप। मतलब इतना ज़्यादा भी ख़राब कंडीशन नहीं है वैसे जितना हमने सोचा था। फिर भी एक बार हम चेक करते हैं। आप देख सकते हैं पूरा वर्किंग कंडीशन ही लग रहा है। अभी दोस्तों पुराना 2 स्पार्क प्लग अभी हमने ब्लॉक इंजन में लगा दिया है, और ये गाड़ी का जो निकाले रखा है वो प्लग है। अभी उसको चेक कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। मतलब 2 नंबर पे अभी स्पार्किंग दिख रहा है, ठीक है, क्योंकि उसको बॉडी ग्राउंड मिल रहा है। अभी 1 नंबर वाला थोड़ा दूर है, उसको भी चेक करते हैं। ध्यान रहे दोस्तों इस केस में पहले स्पार्क प्लग इंजन में लगा देना है, नहीं तो इधर क्या है ब्लास्ट होने का चांसेस है, थोड़ा बहुत ज़्यादा आग पकड़ लेगा इस केस में, ठीक है। अभी सिर्फ 1 नंबर वाला ही हमने बाहर रखा है, तीनों लगा दिया है ऑयल। मतलब अभी आप देख सकते हैं मतलब यहाँ पर भी कंप्लीट स्पार्किंग हो रहा है। मतलब चारों चार हमारा प्लग सही है और इग्निशन कोयल भी सही है। अभी वैसे दोस्तों सीएनजी हमने कैंसिल करके प्योर पेट्रोल में भी चेक कर लिया, पेट्रोल में भी पूरा मिसिंग चल रहा है, ठीक है। आरपीएम फ्लक्चुएशन मैं आपको दिखाता हूँ। और वैसे इसका आप देख सकते हैं 1 लाख से भी ज़्यादा किलोमीटर चल चुकी है गाड़ी। और इसी प्रॉब्लम होता है दोस्तों, आफ्टर मार्केट सीएनजी लगाते हैं ना, उसके बाद 17 से 80 हज़ार किलोमीटर तक प्रॉपर चलती है, बाकी मिसिंग चल रहा है और आरपीएम भी फ्लक्चुएशन होता है, ठीक है। तो उस केस में दोस्तों 99% जो उसका हेड का जो वाल है वो लीकेज हो जाता है। कंपनी फिटिंग में ये चीज़ नहीं होती, क्योंकि उसका डिज़ाइन अलग रहता है, वाल भी उसका अलग आता है, महंगा भी आता है वाल, हेड का जो वाल आता है। तो इस केस में दोस्तों कंपनी का इंजन है वो थोड़ा ज़्यादा चलता है, कंपनी फिटिंग से इंजन। आफ्टर मार्केट में ये चीज़ थोड़ा आपको नज़र आएगा। तो अभी दोस्तों फाइनली उसका अभी हम हेड खोलने वाले हैं। अभी हेड खोल के मैं पूरा आपको दिखाता हूँ। अभी दोस्तों कंप्लीट हेड तो हमने खोल लिया है। वैसे पिस्टन का कंडीशन सही है, ज़्यादा कुछ डैमेज नहीं लग रहा है, मिसिंग का इश्यू है इसीलिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका हेड का कंडीशन। वैसे 2 नंबर पे ज़्यादा हमें मिसिंग लग रहा था वैसे देखने में, और ये भी दिख भी रहा है प्रॉपर। आप पूरा डिटेल में क्लीन मतलब कैमरे में तो ज़्यादा नहीं पाऊँगा, इसलिए फिर भी हम पानी डाल के उसका जो वाल है वो लीकेज है कि नहीं आपको चेक करवाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं हल्का सा पानी दिख रहा है नीचे की साइड। सभी में पानी डाल देते हैं, चारों 4 सिलेंडर में। मतलब यहाँ पे हल्का सा आपको मतलब सभी वाल पे लीकेज तो है ही, आप देख रहे हैं। थोड़ा मैं क्लीन करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं नीचे पानी आ गया है, यहाँ पर भी है, और यहाँ पर भी, मतलब चारों में लीकेज है, ठीक है। और अभी घुमा के दोनों साइड, इनलेट साइड और एग्जॉस्ट साइड, दोनों साइड हमें चेक करना है, ठीक है। और ये 2 नंबर वाला दोस्तों आप देख सकते हैं पूरा वाल ही अंदर चला गया, सीट में बैठ गया है, पूरा अंदर है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ज़्यादा मिसिंग था, ये पूरा बाहर है, ठीक है। 1 नंबर पे दोनों वाल, और ये वाल अंदर है।
अभी घुमा के उस साइड मतलब एग्जॉस्ट साइड पानी डालते हैं, उसमें भी चेक करते हैं। इनलेट साइड तो चेक कर लिया, सभी लीकेज ही है ज़्यादातर। अभी एग्जॉस्ट साइड देखते हैं। पानी डालते समय दोस्तों ध्यान रहे, मतलब सभी जगह पर गलती से ना चला जाए, सिर्फ उसका जो एग्जॉस्ट का हॉल है उसी में ही डालना है, ताकि प्रॉपर लीकेज हमें मालूम हो सके। बाहर गिरेगा तो प्रॉपर नहीं मालूम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 2 नंबर वाला जो एग्जॉस्ट का है वो तो बिल्कुल खल्लास, बहुत ज़्यादा लीकेज है और मिसिंग ज़्यादा इसी में ही दिख रहा था हमें। आप देख सकते हैं पूरा का पूरा लीकेज है। तो फाइनली दोस्तों अभी हेड का ही इश्यू है, अभी उसको पूरा रिपावरिंग करवाएंगे, वाल बल नया डाल के, सीट कटिंग जो भी कुछ है, ऑयल सील। अभी फाइनली दोस्तों रिपावरिंग का काम हो चुका है कंप्लीट, और वाल भी जो ख़राब थे वो सब चेंज कर दिया है कंप्लीट, अच्छे से क्लीनिंग भी कर दिया है, केमिकल वॉश। और अभी मतलब जो कुछ भी हेड गास्केट तो जाहिर है नया ही डालना पड़ेगा, तो अभी वो हेड गास्केट भी नया जेन्युइन मारुति का ला दिया है, और अभी सब कुछ फिटिंग करते हैं। और मेन चीज़ दोस्तों इसका टाइमिंग, तो सबसे पहले मैं टाइमिंग दिखा देता हूँ आपको, बाकी का चीज़ तो स्किप करूँगा, वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा। तो आप कैम का टाइमिंग देख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर इनलेट का कैम है, उसमें डिस्कलर चेन का और बिंदी रहता है, उसको मिलाना है, ठीक है। और एग्जॉस्ट वाला कैम है, उसमें डिस्कलर और एरो मिलाना है। वैसे इसका अलग से वीडियो भी दिया है मैंने, तो ध्यान रहे। फिर भी मैं साथ में आपको मतलब वहाँ पर देखने की ज़रूरत नहीं, इसलिए इसी वीडियो में बता देता हूँ। नीचे दोस्तों एग्जॉस्ट मतलब क्रैंक का टाइमिंग, की गैप और इस एरो के साथ इसको मिला लेना है, ठीक है। और उसके बाद नीचे दोस्तों चेन में डिस्कलर रहता है, और क्रैंक पुली है उसमें मतलब बिंदी दिया है, अभी चेन लगा दिया है, उसकी वजह से वो दिख नहीं रहा है, ठीक है। मतलब वो आपको दिखेगा लगाते समय। तो ये उसका टाइमिंग हो गया। अभी फाइनली फिटिंग करके मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ, ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं करूँगा। जैसा कि दोस्तों आपने देखा, पहले तो आइडलिंग में भी बहुत मिसिंग कर रहा था, पिकअप तो बिल्कुल नहीं था, लेकिन अभी आप देख रहे हैं कंप्लीट चल रहा है, ठीक है। चलिए थैंक यू दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए, और हाँ चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू।